इसी बॉडी को सही कर रहे हैं इस पंखे की। और ये है दूसरा पार्ट इसका। और ये रखी इसकी कॉयल, अभी ये फिट करी जाएगी इसमें। अब भगवान है भैया पावरफुल, उनके पास बहुत ज़्यादा एनर्जी। ये देखिए फिट करते हुए, बैरिंग फिट करते हुए ये बैरिंग निकालना है। ये देखिए निकला है, नया बैरिंग डालेंगे। मिस्त्री है, ये देखिए पड़ गया बैरिंग। ये लगा के देखेंगे, इसमें स्प्रिंग डाला है इसमें, इसके बाद इसे रख दिया इसमें। तो ये स्प्रिंग डालेंगे, ये देखिए चेक हो रहा है, ये घूम रहा है।